ठंड लग जाने का वजह से बर्ड्स खराब हो जाते हैं। अभी अभी सर्दी का मौसम है। टेट्रासाइक्लिन मैं जिस तरह यूज़ किया हूँ आपको इसी तरह यूज़ करना होगा, नहीं तो बर्ड्स का बॉडी हीट हो जाएगा और लिवर भी खराब हो सकते हैं, बाद में पॉटी वगैरह हो सकते हैं और बर्ड्स खराब होने का चांस बहुत ज़्यादा रहेगा। हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम राजू और आप सभी को हमारे चैनल पर स्वागत है। तो आज का इस वीडियो में दिखाएंगे अभी का अभी जो सर्दी का मौसम चल रहा है और जबरदस्त ब्रीडिंग भी चल रहा है जावा स्पैरो, लव बर्ड, एक्सोटिक फिंचेस को, तो वो बर्ड्स को कैसे केयर में रखना होगा वही सब इस वीडियो में दिखाएंगे। तो मेडिसिन को इस तरह यूज करना होगा जो बर्ड्स को भी कोई नुकसान ना हो और मटकिया का अंदर, बास्केट का अंदर कोई चिक्स होगा उसका भी नुकसान ना हो। तो वीडियो काफी इंपॉर्टेंट वीडियो है फ्रेंड्स, ये वीडियो को स्टार्टिंग से एंडिंग तक देखते रहना और पसंद आए वीडियो प्लीज लाइक करना, चैनल पे नया हो तो जरूर सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस करना। तो चलिए फ्रेंड्स, मैं किस तरह बर्ड्स को मेडिसिन यूज करता हूँ ये सर्दी का मौसम में, वही सब इस वीडियो में दिखाएंगे। तो चलिए दिखाता हूँ। तो फ्रेंड्स देख सकते हो सभी बर्ड्स को मैंने सीड मिक्स दे दिया हूँ और ये जो बर्ड्स है सभी बर्ड्स को मैं सीड मिक्स दे दिया हूँ पहले और इस बार पानी दे देंगे उन लोगों को पीने के लिए। और फ्रेंड्स ठंड का टाइम में सर्दी से बर्ड्स को बचाने के लिए बहुत सारे मेडिसिन है। ये जो मॉक्स 500, टेट्रासाइक्लिन हाइड्रोक्लोराइड, लेक्सिन पाउडर, मेरिक्विन, वाईमॉक्स, बहुत सारे ठंड का टाइम मेडिसिन हो, एक मेडिसिन लेकर आप यूज कर सकते हो। और ये जो एक्सोटिक फिंचेस और जावा स्पैरो, ये जो छोटा कैटेगरीज का बर्ड है, ये बर्ड्स को मेडिसिन सही तरीके से यूज करना होगा। ज्यादा दे देने से बर्ड्स का लिवर प्रॉब्लम हो जाएगा और बाद में डायरिया होगा, पॉटी वगैरह कर लेगा और बाद में खराब हो जाएगा। तो सही तरीके से मेडिसिन को आपको यूज करना होगा, सही मात्रा में यूज करना होगा। और ये जो बर्ड्स है एक्सोटिक बर्ड का बॉडी वेट बहुत कम है और हम सभी लोग वेटनरी मेडिसिन यूज करते हैं और वेटनरी मेडिसिन वो जो डॉगी का होता है और पोल्ट्री भैंस का होता है उसका बॉडी वेट आप जानते हो कितना है और ये बर्ड्स का बॉडी वेट आप भी जानते हो कितना है, कितना कम यूज करना होगा। तो किस तरह यूज करने से ये बर्ड्स ठीक ठाक रहेगा और अंदर मटकिया का अंदर चीक्स भी ठीक ठाक रहेगा, ये सब आप लोगों को दिखाएंगे। तो चलिए फ्रेंड्स, मेडिसिन को पानी में मिक्स करते हैं और किस तरह मिक्स करना पड़ता है, कितना लेना पड़ता है, वही सब दिखाएंगे। तो चलिए दिखाता हूँ। तो फ्रेंड्स सब देख सकते हो मेरा हैंड में है टेट्रासाइक्लिन हाइड्रोक्लोराइड वाटर सॉल्युबल, एक वेटनरी मेडिसिन है और वेटनरी मेडिसिन शॉप पे अवेलेबल है। तो ठंड का समय बहुत ही अच्छा काम कर लेता है, मैंने हमेशा यूज करता हूँ। और टेट्रासाइक्लिन हाइड्रोक्लोराइड थोड़ा ज्यादा पानी का साथ दे देने से बर्ड्स का उतना नहीं प्रॉब्लम नहीं होता है। और मेरिक्विन बहुत ही हार्ड मेडिसिन है, बहुत ही स्ट्रॉन्ग मेडिसिन है और ज़्यादा हो जाने से बर्ड्स का लिवर खराब हो जाते हैं, बर्ड्स बाद में खराब होने का चांस रहता है। तो टेट्रासाइक्लिन हाइड्रोक्लोराइड आप यूज़ कर सकते हो, मैं यूज़ करता हूँ ठंड का समय। हफ्ते में 1-2 दिन देने से बर्ड्स पूरा तरह ठीक ठाक रहते हैं। तो चलिए पानी में कितना मिलाता हूँ, कितना पानी का साथ कितना मिलाए जाते हैं, एक बार आप लोगों को दिखा देता हूँ। और फ्रेंड्स देख सकते हो मैंने 2 लीटर पानी लेकर चले आए हैं और 2 लीटर पानी मेरा फिंच बर्ड और बजी स्पैरो का सेटअप में ज़रूरत होता है। तो चलिए टेट्रासाइक्लिन कितना मिलाता हूँ 2 लीटर पानी में आप लोगों को दिखाते हैं। तो इतना पाउडर मिलाएंगे टेट्रासाइक्लिन हाइड्रोक्लोराइड पानी का साथ, 2 लीटर पानी का साथ। आपको देखना होगा एक छोटा वाला जो मटर का कढ़ाई होता है उसका मापिक लिया हूँ, आप शायद देख सकते हो। तो चलिए बोतल में दे देता हूं और अच्छे से आपको मिक्स करना होगा। तो फिर सब देख सकते हो एक बोतल में टेट्रासाइक्लिन हाइड्रोक्लोराइड को मिक्स करके रखे हैं और एक बोतल में लेकर चले आए हैं। तो देख सकते हो कितना लाइट करके मैं यूज कर रहा हूँ और जितना टेट्रासाइक्लिन हाइड्रोक्लोराइड, मेरिक्विन जितना लाइट करके यूज करोगे उतना ही बर्ड्स अच्छा रहेगा। मटकिया का अंदर, बास्केट का अंदर जो चिक्स रहेगा कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। सर्दी का मौसम में आपको हफ्ते में 1 दिन 2 दिन देना होगा और ज़्यादा ठंड बढ़ जाने से आपको थोड़ी गुनगुना गर्म पानी मिक्स करके छोड़ना होगा।
तो इस तरह मेंटेन देने से, इस तरह लाइट करके डोज बना के बर्ड्स को देने से बर्ड्स भी ठीक ठाक रहेगा और उसका चिक्स भी ठीक ठाक रहेगा और ब्रीडिंग में कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। तो इस तरह मैं देता हूँ, आप लोग भी इस तरह दे सकते हो। लोग बहुत शौक से पानी पी रहा है। सारे लोग पूछते हैं मेरे को ये जो ठंड का मेडिसिन मेरिक्विन, टेट्रासाइक्लिन, टर्माइसिन किस तरह यूज करने से बर्ड्स का भी नुकसान ना होगा और छोटा छोटा मटकिया का अंदर जो चिक्स रहेगा उनको भी कोई प्रॉब्लम नहीं होगा, वो लोग जानना चाहते। तो इसलिए मैंने दोनों बोतल नजदीक रख के मैं दिखाया है जो कितना लाइट करके मेडिसिन को आपको छोड़ना होगा, मैं किस तरह छोड़ता हूँ। और इस तरह मेंटेन देने से कोई बर्ड्स खराब नहीं होते, मटकिया का अंदर चिक्स भी सही सलामत ठीक ठाक रहते हैं, ब्रीडिंग में भी कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। तो इस तरह आपको मेंटेन देना होगा, इस तरह मेंटेन देने से ठीक ठाक हो जाएगा। एक्चुअली ये ट्रीटमेंट बर्ड्स को सर्दी का मौसम से जितना जबरदस्त ठंड आ जाएगा वो ठंड से बचाने के लिए आपको 1-2 दिन आपको हफ्ते में चलाना होगा। अभी का अभी टेम्परेचर 22 डिग्री 20 डिग्री पे आ चुका है, तो दिन पे दिन और भी नीचे की तरफ चले आएगा। लगभग दिसंबर महीने का लास्ट 25 से जनवरी का 1 तारीख में ठंड बहुत ही बढ़ जाएगा। तो इस तरह आपको हफ्ते में 2 दिन मेंटेन देना होगा। तो फ्रेंड्स, बहुत सारे लोग सोचते हैं ज़्यादा बर्ड्स मतलब ज़्यादा मेडिसिन यूज़ करना होगा, नहीं तो वो मेडिसिन काम नहीं करेगा। तो मेरा कहना है उन लोगों को सोचना गलत है। ज़्यादा बर्ड्स मतलब ज़्यादा मेडिसिन नहीं है। एक्चुअली मेडिसिन को छोड़ना पड़ता है पानी का साथ मिला के। तो मेडिसिन पानी आप कितना छोड़ना चाहते हो उसका ऊपर डिपेंड करता है मेडिसिन को कितना छोड़ना चाहिए। मान लीजिए आपका सेटअप में 100 जोड़ी 50 जोड़ी बर्ड्स है, तो 100 जोड़ी बर्ड्स के लिए आप 200 ml पानी यूज करना चाहते हो, तो 200 ml पानी का हिसाब से आपको मेडिसिन को मिलाना पड़ेगा। 200 बर्ड्स की 100 बर्ड्स का हिसाब से आप मेडिसिन मिलाओगे तो मेडिसिन बहुत ज़्यादा हो जाएगा और बाद में बर्ड्स खराब होने का चांस रहेगा। और मेडिसिन को लाइट करके देने से बर्ड्स को कोई प्रॉब्लम नहीं होता और बर्ड्स का बॉडी भी हीट नहीं होते, लिवर भी ठीक ठाक रहते और पॉटी वगैरह नहीं होगा। तो बर्ड्स हैप्पी रहेगा, हेल्दी रहेगा और शौक से अंडे बच्चे कर लेगा। तो फ्रेंड्स, आशा रखते हैं मेरा वीडियो देख के कुछ सीख भी पाया होगा, थोड़ी बहुत नॉलेज मिल गया होगा और वीडियो पसंद आए प्लीज वीडियो को लाइक करना। और फ्रेंड्स, अब मेरे चैनल पे नया हो तो जरूर मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस करना। तो चलिए मिलते हैं नया वीडियो नया टॉपिक के साथ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय फ्रेंड्स।